हेलो गाइस, मेरा नाम है पैंकी और मैं ये वीडियो उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जिनको ऑक्सीजन ढूंढने में प्रॉब्लम हो रही है, बेड ढूंढने में प्रॉब्लम हो रही है, वेंटिलेटर जो भी है, जो भी ज़रूरत का सामान है अभी जो हॉस्पिटल में अवेलेबल इजीली नहीं हो पा रहा, और जो लोग अवेलेबल कराना चाहते हैं जिनके पास है, अगर उनका नंबर चाहिए आपको तो आपको बहुत ढूंढना पड़ेगा। इस वजह से ना ट्विटर ने एक ये पोर्टल बनाया जहाँ पे आप इजीली ये वाला covid19/tweet.in करके एक वेबसाइट है, ठीक है। यहाँ पे जाना आपको, यहाँ पे न्यू दिल्ली जहाँ पे भी रहते हो आप, ये न्यू दिल्ली है, आप मुंबई, बेंगलोर कहीं का भी सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद जो चाहिए ऑक्सीजन चाहिए तो ऑक्सीजन पे क्लिक करना है और गेट लिंक, ये वाला न्यू दिल्ली पे क्लिक करना है, वो सीधे ही ट्विटर पे लेके जाएगा जहाँ पे रिसेंटली में जितने भी जैसे इसका बेड अवेलेबल का, ये ऑक्सीजन सिलेंडर अवेलेबल टुडे एट अराउंड 3 PM पर्सनली वेरीफाइड, ये नंबर है। ऐसे बहुत सारे नंबर्स दे रखे हैं, तो आप यहाँ से ना बहुत सारी कॉन्टैक्ट, वेरीफाइड कॉन्टैक्ट इजीली ले सकते हो। फटाफट आप बात कर सकते हो, जा सकते हो, मिल सकते हो। जैसे बेड्स का है तो बेड्स का करोगे तो यहाँ पे बेड्स के जितने भी हैं वो बेड्स आएंगे, ये बेड्स बेड्स के। तो ये बहुत ही सही करा है काम जिसने भी करा है ये, ठीक है। आई रियली अप्रिशिएट। जैसे मुंबई ढूंढ रहे हो, ठीक है, मुंबई पे क्लिक करा तो ये मुंबई में जितने लोग अवेलेबल करा रहे हैं उनके सारे शॉर्ट्स आएंगे, शॉर्ट्स यानी ट्वीट्स दिख जाएंगे आपको जो जो अवेलेबल करा रहे हैं। तो यार बहुत सही चीज़ है यार, जाओ। और मेरे को जितनी इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी यार मैं इस चैनल पे अपडेट करता रहूँगा यार, जुड़े रहो। और मैं इस चीज़ में हूँ अब, तो भाई मैं भी, मेरे को जितने लिंक्स मिलते हैं मैं इस पे डालता रहूँगा, कम्युनिटी में डालता रहूँगा, और आप वहाँ से देखते रहना, ठीक है। चलो बाय।